Please like, subscribe, and press bell icon. सूखा गांव और उदास किसान। एक छोटा सा गांव, चारों तरफ सूखी जमीन, दरारें पड़ी हुई हैं। सूरज चिलचिला रहा है, पेड़ों पर एक भी पत्ता नहीं। दोपहर के 2 बजे शामू अपने सूखे खेत में बैठा है। उसकी आंखों में आंसू हैं, हाथ में मुरझाई हुई फसल का एक डंठल है। हे भगवान, अब कब बरसेगा पानी? मेरी फसल मर गई, मेरा बच्चा भूखा है। सावित्री एक लोटा लेकर आती है। लोटे में आधा पानी है। पी लो शामू, बहुत धूप लग रही है। नहीं, तुम पी लो, चंदा को दे आओ। छोटी सी चंदा दौड़ती हुई आती है। वो अपने पिता के गले लग जाती है। पिताजी, बारिश कब आएगी? मैं मौसम से पूछूं? बेटा, शायद जल्दी आ जाए। सेठ का तगादा, कर्ज का बोझ। सेठ ध्यानचंद की कोठी। सेठ चारपाई पर बैठा है, हुक्का पी रहा है। शामू हाथ जोड़े खड़ा है। शामू, तूने पिछले साल का कर्ज नहीं चुकाया? 200 रुपए बकाया है, अब ब्याज समेत 400 हो गए। सेठ जी, फसल सूख गई, बारिश नहीं हुई, थोड़ी और मोहलत दे दीजिए। बारिश मेरी क्या, तेरी मेहनत की कमी है। सुन, अगले महीने तक पैसे नहीं लाए तो तेरा बैल जब्त कर लूंगा। शामू उदास वापस लौटता है। चंदा की दुआ, बादलों का इंतजार। रात का समय, शामू की झोंपड़ी के बाहर चंदा आसमान की ओर देख रही है। अल्लाह, भगवान, जो भी हो, प्लीज बारिश भेज दो। मेरे पिता बहुत दुखी हैं। मैं अपनी गुड़िया आपको दे दूंगी। शामू अंदर से बाहर आता है। वो चंदा को देखता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ये बच्ची रो रही है और मैं कुछ नहीं कर सकता। सुबह का समय, शामू अपने बैल को जोतता है। इतनी धूप में कहाँ जा रहे हो? मैं आखिरी कोशिश करूंगा। गांव से 5 किलोमीटर दूर नदी है, वहां से पानी लाकर खेत में डालूंगा। अगर 3 दिन में बारिश नहीं हुई तो फिर 3 दिन 3 रात शामू रुकता नहीं है। वो सुबह से शाम तक पानी ढोता है। उसके कंधे छिल गए हैं, पैरों में छाले पड़ गए हैं। सावित्री भी उसकी मदद करती है। चंदा छोटे छोटे लोटे में पानी भरकर लाती है। गांव वालों का मजाक और सेठ की बेरुखी। गांव का तालाब, शामू पानी भर रहा है। कुछ गांव वाले वहां खड़े हैं। देखो शामू को सूखे खेत में पानी डाल रहा है, पागल हो गया क्या? अरे, ये बारिश बुला रहा है अपनी मेहनत से। शामू चुपचाप पानी धोता रहता है, कोई जवाब नहीं देता। सेठ भी वहां से गुजरता है, वो रुकता है। शामू, तू बारिश को ठग लेगा क्या? ये सब बेकार हैं, पैसे ला वरना बैल ले लूंगा। तीसरे दिन की रात, चमत्कार। तीसरे दिन की रात है। शामू थक कर झोंपड़ी में गिर जाता है। उसने सारा पानी खेत में डाल दिया है। आसमान साफ है, तारे चमक रहे हैं। अब और नहीं हो सकता। कल सेठ बैल ले जाएगा। मैं हार गया। हार मत मानो। देखो, चंदा सो गई। उसने आज फिर दुआ मांगी। अचानक हवा चलने लगती है, एक ठंडी हवा। शामू उठकर बाहर आता है। हवा बदल रही है। धीरे धीरे काले बादल छाने लगते हैं। बिजली चमकती है, गरज होती है। फिर एक बूंद गिरती है, दूसरी, तीसरी, फिर मूसलाधार बारिश। शामू खेत में दौड़ता है। बारिश में भीगते हुए वो जमीन पर गिर जाता है और रोने लगता है, खुशी के आंसू। हो गई बारिश, हो गई, मेरी फसल बच गई। पूरा गांव जाग उठता है, बारिश का जश्न। गांव के सभी लोग झोपड़ियों से बाहर निकल आते हैं। बच्चे बारिश में नाच रहे हैं, बूढ़े हाथ उठाकर भगवान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। शामू, तू सच्चा था, तेरी मेहनत ने बारिश बुला ली। ये मेरी मेहनत नहीं, चंदा की दुआ का असर है। सेठ भी अपनी कोठी से बाहर आता है। वो शामू को देखता है। उसके चेहरे पर शर्म और सम्मान दोनों हैं। शामू, मैंने तेरे साथ बुरा किया। तूने साबित कर दिया कि मेहनत और ईमानदारी के आगे सब हारते हैं। तेरा कर्ज माफ, और ये ले, आगे की खेती के लिए 500 रुपए मेरी तरफ से। धन्यवाद सेठ जी। सूरज निकला, हरियाली और उम्मीद। अगले दिन सुबह बारिश रुक गई है, सूरज निकल आया है। शामू का खेत हरा होने लगा है। छोटी छोटी कोपलें दिखने लगी हैं। पिताजी, देखो, पौधे निकल आए। हाँ बेटा, तुम्हारी दुआ रंग लाई। सावित्री भी आती है। तीनों एक साथ खेत को निहारते हैं। अब समझ गए ना,
जो सच्ची दिल से मेहनत करता है, प्रकृति भी उसकी मदद करती है। हाँ, और ये बारिश सिर्फ पानी की नहीं थी, ये हमारी उम्मीद की बारिश थी। देखो पिताजी, इंद्रधनुष। हाँ बेटा, यही है गरीब की बारिश का इनाम। गांव में खुशहाली और सीख। कुछ महीने बाद शामू के खेत में सुनहरी फसल लहलहा रही है। पूरा गांव उसकी मेहनत का लोहा मानता है। सेठ अब गरीबों की मदद करता है। चंदा स्कूल जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि गरीब होना कोई कमी नहीं, हार मान लेना कमी है। सच्ची मेहनत और विश्वास कभी बेकार नहीं जाता। बारिश हर किसी पर होती है, लेकिन जो तैयारी करता है वही फल पाता है। बच्चों की मासूम दुआएं पहाड़ हिला सकती हैं। शामू, सावित्री और चंदा खेत में खड़े हैं। आसमान में एक इंद्रधनुष बनता है।